मेरी थोड़ी सी तबीयत ख़राब ही हो रही है, बट क्या करें, जाना पड़ेगा। तबीयत ख़राब का बहाना हम मेकअप आर्टिस्ट नहीं कर सकती हैं। वेलकम टू माई न्यू व्लॉग। और अभी बेंगलुरु में बारिश हो रही है और मुझे जाना है एक मेकअप करने। एक्चुअली मेरी एक वेडिंग बुक हुई थी। मैं इस जगह पे अभी नहीं होती। आई वुड हैव समवेयर इन द पार्ट ऑफ नॉर्थ इंडिया, बट अनफॉर्चुनेटली द वेडिंग गॉट कैंसिल एट द लास्ट मोमेंट। तो अभी मैं जा रही हूँ एक ब्राइड्समेड का मेकअप करने एट शेरटन। बट अब हम निकल पड़े हैं और यहाँ से वहाँ तक पहुँचने में टाइम लगेगा ऑलमोस्ट 1 hour 3 minutes। होपफुली आई रीच इन टाइम एंड बारिश ना हो। दैट्स द एजेंडा राइट नाउ। सो अभी हमारी क्लाइंट को आने में टाइम लगेगा, तन्नू को। तो मैं सोच रही हूँ कि थोड़ा घूम के आ जाऊँ, कॉफ़ी शॉफ़ी पी लूँ क्योंकि गला थोड़ा बैठा हुआ है। Which will? Ginger tea ಬೇಕು. हाँ, one. वड़ा पाव. One. Sugar already added, just stir it. Okay. वड़ा पाव 2 minutes. All right. अपन ने एक वड़ा पाव लिया है और एक चाय ली है। टी इज़ नाइस। और मेरे बगल में एक रील बन रहा है। आज के लोग आराम से मस्त रील बनाते हैं। आपको मैं व्यू दिखा दूँ। I did in the first time when I did it, I really liked it because it's the first time my hair was so straight and then it was looking so good. It stayed for 9 months and then again next time it stayed for 6 months. तो तनु तैयार हो गई है। अच्छा लगा तनु मेकअप? Yeah, it was really good. Looks very natural and then. सो अपना काम हो चुका है, अब हम जा रहे हैं घर। सो तुम्हें अपनी गाड़ी उठानी है आकाश? ये देखते ही अगेन आई रिमेंबर फाइनल डेस्टिनेशन। Go get it. So I'm glad everything went well. बारिश नहीं हुई, आराम से गए आए। सो इसी के साथ हम आज का दिन समाप्त करते हैं। See you in the next vlog.